नमस्कार। क्यू एंड एस स्टडी चैनल पर आप सभी का स्वागत है। तो ये आपका जियो टाइपिंग एग्ज़ाम 1 अगस्त का। तो देखिए मैंने यहाँ पर कुछ शब्द हाईलाइट किए हैं जो कि बार बार रिपीट हो रहे हैं। तो मेक श्योर इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए जो फर्स्ट टाइम इस चैनल को विजिट कर रहे हैं, और देखो कि किस तरह से आ रहे हैं आपके टाइपिंग के टेस्ट। तो देखिए जैसे यहाँ पर रिकमेंडेड है, तो कितनी बार रिकमेंडेड रिपीट हुआ है, कमीशन कमीशन इम्प्लीमेंटेशन कमीशन। तो ये आप पर देख सकते हो। तो मीडियम लेवल का ही था, उतना टफ नहीं था ये वाला। तो आप वीडियो पॉज करके देख लेना किस तरह से आ रहे हैं।